Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. How are you guys? I hope you are fine. This is Sheikh Ijaz. ये मेरी सेकंड वीडियो है साउंड्स ऑफ इंग्लिश से मुतल्लक। पिछली वीडियो में हमने पढ़े थे वाउल्स और डिप्थोंग, यानी वाउल्स, सिंगल वाउल साउंड और डबल वाउल साउंड, जैसे ये आप देख रहे हैं सामने स्क्रीन पे। अब इसके बाद बारी है आपकी कॉन्सोनेंट की। जैसा कि आपको बताया था मैंने, 24 कॉन्सोनेंट साउंड्स हैं। इनमें से कुछ तो जो लुक लाइक आपके जैसे अल्फाबेट्स हैं वैसे ही हैं, और कुछ थोड़े से डिफरेंट आपको नजर आएंगे। स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे, ये देखें, ठीक है, इस तरह के। तो इनको भी थोड़ा डिस्कस करते हैं। ये पेयर में है, ठीक है ना, यू कैन सी दिस पेयर, ये वाले साउंड। ये जो ऊपर वाले साउंड है सारे, ये समझ लें आपके वॉइसलेस साउंड है। वॉइसलेस साउंड में ये होता है कि सीधी हवा हमारे मुंह से बाहर निकल जाती है, और जब हम ये वॉइस्ड साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो हमारे ये जो यहाँ पर जो गिल्टी सी होती है, यहाँ पर वाइब्रेशन होती है इन साउंड को प्रोड्यूस करते वक्त। चलिए इनको बात करते हैं। दिस इज फर, दिस इज फर, एंड दिस इज बर, फर बर, ठीक है। ये पी नहीं है, दिस इज फर एंड दिस इज बर। अगर हम देखें, फुल, स्टॉप, एप्पल, बैट, अबाउट, बियर, ठीक है। ये पेयर हो गया। उसके बाद दूसरा पेयर है ये, इट लुक्स लाइक एफ, बट ये साउंड क्या है? जैसे आप जैसे मुंह में से हवा को बाहर निकालती हैं फूंक मारकर, जैसे ये वाला साउंड, ठीक है। इसमें देखें, फो, फूड, फिश। मैं थोड़ा सा एग्जैजरेट करके बता रहा हूं ताकि आपको समझ आ जाए। फो। इसके बाद ये इसका दूसरा पेयर का दूसरा हिस्सा है, दिस इज, ठीक है। इसमें जब हम ये साउंड प्रोड्यूस करते हैं तो हमारे माउथ में वाइब्रेशन होती है नीचे, यहाँ पर गिल्टी के पास, जैसे ऑब्जर्वर, वाओ, वोट। आई होप यू अंडरस्टैंड दिस। अगला साउंड है ठा, डा, ठा, डा, ठा, डा। ये वॉइसलेस है और ये वॉइस्ड है। As in tree, as in stop, as in want. In the same way, do, food, said, d. उसके बाद अगला पेयर है th. This is th sound. This is tha. This is da. Tha और दा। और ये साउंड हम तब प्रोड्यूस करते हैं जब हमारी दोनों दांतों के ऊपर और नीचे दांतों के दरमियान में हल्की सी टंग हो, ऐसे। एज इन अर्थ, थाई, थ्रो। इन द सेम वे, दे, देयर, bathe, they, their, bathe, ठीक है जी। आई होप you're getting this. इसके बाद ये जो देखेंगे थोड़ा सा सिंबल, तो आपको थोड़ा डिफरेंस नजर आएगा। ये जैसे आपका चे का साउंड होता है ना अल्फाबेट में, हमारी उर्दू के अल्फाबेट्स में ये चे का साउंड निकालता है, जैसे च, च, च। और ये जीम का साउंड ज, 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 च, ज, ज, ज। अगर हम देखें टीचर, ये रेड कलर आप देख रहे हैं, जो रेड कलर की जो स्पेलिंग है, ये किसको साउंड करें? च साउंड करो, च, च, सी एच वाले। Teacher, cheer, choice. In the same way, अगर इस साउंड पर आ जाएं, joke, joy, lounge, joke, joy, lounge. तो लिहाजा दी साउंड j, j। ये s है, लेकिन ये असल में है साउंड। इसको हम कैसे प्रोनाउंस करें? ये z है, ये z है, लेकिन इसका साउंड क्या है यहाँ पर?
एज इन देखें स्टॉप, stop, सिट, sit, एज इन फास्ट। fast, इसमें देखें ऑब्जर्वर, ऑब्जर्वर, नॉइज, नॉइज, प्रेसिडेंट, president, president, president. practice time and again so that you may master it. ओके जी, नेक्स्ट साउंड है आपका, देखें ये भी पेयर है ख ग, ख ग, ख ग। देखें वॉक, Walk, डॉक, duck, कप, ठीक है, वॉक डॉक कप के साउंड के साथ। उसके साथ ये उसका जो वॉइस साउंड है इसमें ग्रीन, ग्रीन, गर्ल। तो ख ग, g, ख ग, ग। कीप प्रैक्टिसिंग टाइम एंड अगेन। ये आपको सिंबल नजर आ रहा है, ये जैसे शीन आपका जो अल्फाबेट है हमारा उर्दू का, उस वैसे ये शीन का साउंड देता है। श, ये है, ये साउंड है सॉरी, sh, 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 sh. अब इसके वर्ड देखते हैं, शू, फिश, शो। इसमें देखें कैजुअल, जुअल, जुअल, मेजर, जर, जर। ये मैयर नहीं है, दिस इज मेजर, दिस इज प्लेजर, प्लेजर, जर, नॉट प्लेयर। तो कैजुअल, मेजर, प्लेजर। तो ये दोनों जोड़े, ये दोनों ये पेयर ठीक है जी। आई होप यू आर गेटिंग ऑल दिस। इसके बाद ये भी बिल्कुल ये इजी सा साउंड है, ये एच ह का साउंड है। इसको हम कैसे बोलेंगे? ह, हॉट, हेड, हार्ट। इसके बाद नेक्स्ट साउंड आपका देखें, ये मीम का जैसे साउंड होता है, इसको बोलेंगे हम ऐसे जैसे मनी, लैम, माई। In the same way, they look like N, but the sound is grin, green, nurse। ठीक है, ये साउंड, ये सिंबल आपके लिए नया होगा। और जैसे उर्दू में हम नून गुन्ना का साउंड नहीं होता, नाक के अंदर नेजल के अंदर बोलते हैं हम, ये वो साउंड है। ठीक है, जैसे सिंग, इंग, इंग्लिश, ड्रैंक, अंक, अंक, ड्रैंक। आई होप यू आर गेटिंग ऑल दिस। तो अंग, ये आर है, ये साउंड साउंड क्या है? एज इन रूल, ग्रीन, ट्री। ये भी सिंपल है। इसके बाद ये ल है, क्या है ये? ल, जैसे फुल, लव, रूल। ये भी सिंपल है। दिस इज लुक लाइक W, बट इस साउंड इज वो, w, वो, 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 वो। ये ये वह, ये वाइब्रेटेड है, ये वह, want, way, where। तो प्रैक्टिस इज टाइम एंड अगेन। इसके बाद ये लुक लाइक J, बट ये साउंड है ये का। उर्दू में हम ये पढ़ते हैं, ये वो साउंड है, जैसे य, as in year, as in yes, as in yellow, year, yes, yellow। तो गाइस ये आपने इनको, ये तब तक नहीं आपको आएंगे जब तक आप इनकी प्रैक्टिस नहीं करेंगे। जब हम इनकी साथ साथ सब एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे तो फिर आपको इसका थोड़ा उनका पता चलेगा। जब तक आपका प्रोनाउंसिएशन अच्छा नहीं होगा तो आप अच्छे इंग्लिश के लर्नर कभी नहीं बन सकते। तो प्रोनाउंसिएशन हैज टू बी वेरी गुड अगर आपने अपनी इंग्लिश अच्छी और इम्प्रूव करनी है। तो आई होप यू आर गेटिंग दिस। आई नीड यू टू प्रैक्टिस इट एज मच एज यू कैन। ठीक है, दिस इज फॉर बोथ टीचर्स एंड स्टूडेंट्स। ठीक है, हम इसको जारी रखेंगे। There will be a lot of exercises coming on your way after this. All the best and see you.